हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू एसएससी कोचिंग सेंटर। दोस्तों, आज की वीडियो में बात करेंगे नंबर सिस्टम के इम्पोर्टेंट प्रश्नों की। तो इस वीडियो को आप अंत तक देखते रहिए। सभी प्रश्न एग्जाम में पूछे गए हैं और अभी जो एग्ज़ाम होने वाले हैं उनके लिए भी इम्पोर्टेंट हैं, तो अंत तक वीडियो को जरूर देखिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, पहला प्रश्न है आपका, 2 की पावर 31 को 3 से विभाजित करने पर शेषफल क्या होगा। एसएससी 2013 में दोस्तों ये प्रश्न पूछा गया है। तो मैं आपको एक चीज़ ज़रूरी बताने वाला हूं कि यहाँ पर देखिए पावर क्या दे रखी है आपको 31। तो यहाँ पर आप याद रखिएगा, जब पावर अगर सम दे दी जाए, पावर सम हो तो सबसे पहले पावर आपको 2 रखनी है। अगर 2 से आंसर नहीं आता तो 4 रखनी है, ठीक है। अगर पावर विषम है, अगर दोस्तों पावर विषम दे रखी है आपको, तो पावर सबसे पहले 1 रखनी है। 1 रखने से आंसर नहीं आता तो फिर पावर 3 रखनी है। 3 रखने से भी नहीं आएगा तो 5 रखनी है, 7 रखनी है, इस तरीके से, ठीक है। बात समझ में आ रही है। तो देखिए यहाँ पर पावर कैसी है, 31 है, मतलब विषम है। तो सबसे पहले पावर क्या रखेंगे, हम 1 रखेंगे, ठीक है। सबसे पहले पावर 1 रखेंगे। तो मैं यहाँ 2 की पावर 1 रखूँगा और भाग कितने से करना है, मुझे 3 से करना है। 2 की पावर 1 का मान दोस्तों 2 ही रहेगा। 2 में 3 से भाग करूँगा तो क्या चला जाएगा भाग, आप कहेंगे भाग नहीं जाएगा। जब एक पावर रखने से भाग नहीं जा रहा, आंसर नहीं आ रहा, तो पावर कितनी रखेंगे, 3 रखेंगे, ठीक है। 1 रख के देख लिया, आंसर नहीं आया, अब क्या रखेंगे दोस्तों, 3। तो 2 की पावर क्या रखिए आप, 3 रखिए। 2 की पावर 3 रखेंगे। डिवाइड कितने से करना है दोस्तों, 3 से भाग करना है। 2 की पावर 3 का मान कितना होता है, 8 होता है। डिवाइड कितने से करना है, 3 से। अब मैं 3 से 8 में भाग दूंगा, 3 दूने का 6 कट जाएगा, ठीक है दोस्तों। 3 दूने का 6 कट गया। अब जब 6 तक कट गया 8 में से, तो शेष कितना बचेगा, 2 शेष बचेगा। शेष कितना बचेगा, 2 शेष बचेगा। और आपसे शेषफल ही तो पूछ रहे, तो 2 आपके प्रश्न का सही आंसर है। सी ऑप्शन दे रखा है। समझ में आ गई बात। उम्मीद करता हूँ किसी को कोई डाउट नहीं होगा, सभी को प्रश्न बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा, ठीक है दोस्तों। अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, यदि 17 की पावर 200 को 18 से विभाजित किया जाए तो शेष क्या बचेगा। ये प्रश्न पूछा गया था एसएससी 2016 में। तो मैंने दोस्तों आपको क्या बताया, जब पावर आपकी सम है तो क्या करना है, या तो आपको पावर 2 रखनी है, 2 से आंसर नहीं आएगा तो 4 रखनी है। अगर आपको पावर विषम दे रखी है, ठीक है, विषम, तो क्या करना है, पावर पहले 1 रखनी है। 1 रखने से आंसर नहीं आएगा तो 3 रखनी है। समझ में आई बात। अब यहाँ पर पावर कैसी है, 200 है, मतलब सम पावर है। जब सम है तो सबसे पहले क्या रखेंगे, पावर हम 2 रखेंगे, ठीक है। तो 17 की पावर में क्या रखूँगा, 2 रखूँगा। और डिवाइड कितने से करना है, 18 से विभाजित करना है। अब 17 की पावर 2 का मान कितना होता है, मतलब 17 का स्क्वायर कितना होता है, 289 होता है। डिवाइड कितने से करना है, 18 से डिवाइड करना है, ठीक है। 18 से डिवाइड करना है। अब देखिए यहाँ जब मैं इसे कटाऊँगा 18 से, तो ये कितनी बार में कटेगा, 18 से मैं इसे कटाऊँगा तो ये कट जाएगा दोस्तों। 18 से कटाएंगे, 18 1 कम 18, 28 में से कहाँ तक कट गया, 18 तक कट गया। 10 बचेगा, 10 में 9 जोड़ूंगा 109, ठीक है। 10 में 9 जोड़ूंगा 109 कटेगा। 18 से कटाऊंगा, 18 पंजे 90, 18 छिक्के 108। 109 में से 108 तक कट गया, शेष कितना बचेगा, 1 आपका शेष बचेगा। समझ में आई बात। मैंने सबसे पहले 18 1 कम 18 कटाया, 28 में से 18 तक कट गया, 10 बचा। 10 में 9 जोड़ेंगे 109, 18 छिक्के आपका कितने कटेगा, 18 छिक्के 108, 108 तक कट गया 109 में से, तो 1 ही तो शेष बचेगा। आपके प्रश्न का आंसर क्या होगा, 1 होगा, क्योंकि शेष पूछ रहा है कि शेष क्या बचेगा, 1 दे रखा है सी ऑप्शन में। यह आपके क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा। उम्मीद करता हूँ प्रश्न सभी को बहुत अच्छे तरीके से समझ में आ रहे होंगे। अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, 9 की पावर 6 माइनस 11 को जब 8 से विभाजित किया जाए तो शेष क्या बचेगा। इस बार दोस्तों क्या है, प्रश्न में थोड़ा कन्फ्यूज़न दे दिया है कि -11 और बढ़ा करके दे दिया। कोई बात नहीं, तरीका हमको मालूम है, प्रश्न एक ही तरीके से सॉल्व होगा। एसएससी 2015 में पूछा गया। हमारा तरीका क्या है, अगर पावर सम दे रखी है तो पावर 2 लेंगे या फिर 4। अगर पावर आपको विषम दे रखी है, पावर विषम दे रखी है तो पावर 1 लेनी है या फिर 3। अब देखिए 9 की पावर कैसी है, सम है। कैसी है, सम है तो 2 लेंगे। तो 9 की पावर में क्या रखूँगा दोस्तों, 9 की पावर में रखूँगा 2, माइनस करूँगा उसमें से 11, ठीक है। डिवाइड कितने से करना है, 8 से। 9 की पावर 2 का मान कितना हो जाएगा, आप कहेंगे सर 81, माइनस करना है उसमें से 11, डिवाइड कितना करना है, 8 से।
अब 81 में से आप कटा देंगे 11 को, कितना बचेगा? 81 में से 11 क्या, 70 बचेगा। डिवाइड कितना से करना है? 8 से। 8 से काटूंगा, 8 8 64 कटेगा, 8 8 64 तक कट गया, सब 70 में से 64 तक कट गया, शेष कितना बचेगा? 6 शेष बचेगा। और यही आपके प्रश्न का सही आंसर है, पहला ऑप्शन। उम्मीद करता हूँ किसी को कोई डाउट नहीं होगा, सभी को प्रश्न बहुत अच्छे से समझ में आ रहे हैं। ठीक है दोस्तों, अब देखेंगे अगला क्वेश्चन। अगला प्रश्न है 49 की पावर 15 माइनस 1 किस संख्या से पूर्णतः विभाजित है? याद रखिए क्या कह रहा है? पूर्णतः विभाजित है। पूर्णतः मतलब शेष कुछ भी नहीं बचना चाहिए, पूरी संख्या कटनी चाहिए, यही तो मतलब है इसका। तो आपको मालूम है कि जब पावर हमारी सम है तो पावर 2 रखेंगे या फिर 4, और पावर यदि हमारी विषम है तो पावर 1 रखेंगे या 3। अब देखिए पावर कैसी है हमारी? विषम। जब विषम है तो पावर पहले कितनी रखेंगे? 1। तो मैं क्या करूँगा? 49 की पावर 1 रखूँगा और उसमें से क्या करूँगा? माइनस का 1। ठीक है, अब 49 की पावर 1 का मतलब 49 ही रहेगा, उसमें से मैं -1 कर दूंगा। अब 49 में से -1 कर दूंगा, कितना बचेगा? 48। ठीक है, अब ये पूछ रहा है कि किस संख्या से पूर्णतः विभाजित है? ये जो 48 है ये पूरा किससे कटेगा? 50 से तो कटेगा नहीं, 51 से भी नहीं, 29 से भी नहीं, 8 से कट जाएगा। 8 से इसमें भाग देंगे, 8 6 48, 6 बार में पूरा कटेगा। तो किस संख्या से पूर्णतः विभाजित है? 8 से पूर्णतः विभाजित है। ये आपके प्रश्न का दोस्तों सही आंसर हो जाएगा। मैं उम्मीद करता हूँ सभी को क्वेश्चन बहुत ही अच्छे तरीके से समझ में आ रहे हैं, किसी को कोई डाउट नहीं होगा। अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है 7 की पावर 19 प्लस 2 को 6 से भाग देने पर शेष क्या बचेगा? एसएससी 2017 में पूछा गया। सम पावर हो, मालूम है आपको, सम पावर रहेगी तो 2 या 4 पावर रखेंगे। अगर पावर आपकी विषम होगी तो क्या करना है? पावर 1 या फिर 3 रखना है। पावर कैसी है दोस्तों? 19 पावर कैसी है? विषम है। तो 7 की पावर क्या रखेंगे आप? 1 रखेंगे। ठीक है, तो 7 की पावर 1 रखेंगे प्लस 2, भाग कितने से करना है? 6 से करना है। 7 की पावर 1 का मान 7 ही रहेगा, 7 में 2 जोड़ देंगे, 9 हो जाएगा। 9 में क्या करना है? 6 से भाग। 6 से मैं भाग दूंगा, 6 1 कम 6 कटेगा, तो 9 में से 6 कट गया, शेष कितना बचा? 3 शेष बचा। शेष कितना बचा दोस्तों? 3 आपका शेष बचा। 3 बी ऑप्शन में दे रखा है, तो बी ऑप्शन आपके क्वेश्चन का बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा बिना किसी कन्फ्यूज़न के। सभी की समझ में प्रश्न बहुत ही अच्छे से आ रहा होगा। अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है 3 की पावर 21 को 5 से विभाजित करने पर शेष क्या होगा? 3 की पावर 21 को, अब देखिए यहाँ पर पावर कैसी है? 21 मतलब विषम है। जब पावर विषम है तो क्या करेंगे? पहले पावर 1 रख के देखेंगे। तो 3 की पावर में पहले 1 रख के देखूंगा और 5 से क्या करूंगा? डिवाइड। अब 3 की पावर 1 का मान दोस्तों 3 ही रहता है, 3 में 5 से भाग दूंगा तो क्या चला जाएगा? नहीं जाएगा। जब एक पावर रखने से आंसर नहीं आ रहा तो फिर पावर क्या रखेंगे? 3 रखेंगे। तो अब हम क्या करेंगे? 3 की पावर क्या करेंगे? 3 रखेंगे और डिवाइड कितने से करेंगे? 5 से। 3 की पावर 3 का मान दोस्तों कितना हो जाएगा? आप जानते हैं 27 हो जाएगा, और 5 से भाग करेंगे। जब 5 से भाग करेंगे तो 27 में कितनी बार जाएगा? 5 5 25 तक कटेगा। 27 में से जब 25 तक कट गया तो शेष कितना बचेगा? 2 शेष बचेगा। यही आपके प्रश्न का सही आंसर है, 2। 2 कहाँ दे रखा है वो देखिए, 2 दे रखा है बी ऑप्शन में। बी ऑप्शन आपके प्रश्न का बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। उम्मीद करता हूँ किसी को समझने में कोई भी परेशानी नहीं आ रही होगी। अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है आपका, एक संख्या 2736 से विभाजित करने पर 75 शेष बचता है। यदि उसी संख्या को 24 से विभाजित किया जाए तो शेष क्या बचेगा? एसएससी 2011 का प्रश्न। देखिए जब ऐसा प्रश्न पूछा जाता है उसमें 3 संख्या दी जाती है। तो पहली संख्या क्या है? 2736, दूसरी क्या है दोस्तों? 75 है, और तीसरी क्या है? 24। ठीक है, अब कह रहा है कि 24 से विभाजित किया जाए तो शेष क्या बचेगा? पहले 2736 से विभाजित किया तो शेष कितना बचा था? 75। पहले शेष कितना बचा था? शेष बचा था आपका 75। अब कह रहा है कि उसी संख्या को 24 से विभाजित किया जाए तो शेष क्या बचेगा? जो पहले से शेष बचा हुआ होता है हम क्या करते हैं? उसी में विभाजित करते हैं। समझ लीजिए ना, 3 संख्या दी जाती हैं तो तीसरी संख्या से जो बीच वाली संख्या होती है उसमें डिवाइड करते हैं जो पहले से शेष बची होती है। तो शेष क्या बचा है? पहले से 75, 75 में डिवाइड देंगे 24 से, 24 त्रिक का 72 कटेगा। 24 त्रिक का 72 कटेगा तो 75 में से 72 तक कट गया, शेष कितना बचा? आपका 3।
शेष कितना बचा दोस्तों आपका 3 शेष बचा। आपसे क्या पूछा था, शेष क्या बचेगा, 3 शेष बचेगा। 3 दे रखा है डी ऑप्शन में, ये क्वेश्चन का सही आंसर हो गया। याद रखिएगा 3 संख्याएं दी जाती हैं तो तीसरी संख्या का डिवाइड करते हैं दोस्तों बीच वाली संख्या में। समझ में आ गई बात। अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, जब n को 6 से विभाजित किया जाता है तो शेष 4 आता है। देखिए जब n को हमने क्या किया, 6 से विभाजित किया तो शेष कितना आ गया, 4। तो n की वैल्यू 4 आ गई। अब कह रहा है कि 2n को 6 से विभाजित किया जाए तो शेष कितना होगा। किसको दोस्तों, 2n को 6 से विभाजित किया जाए तो क्या होगा। n की वैल्यू आपको मालूम है 4, तो 2 गुने n की वैल्यू 4 है तो यहाँ 4 से मल्टीप्लाई करेंगे तो 2 चौके कितना हो जाएगा, 8। तो ये किसकी वैल्यू है हमारी, 8। ये हमारी 2n की वैल्यू, जो 8 है ये हमारी 2n की वैल्यू है। अब कह रहा है कि 2n को 6 से विभाजित किया जाए तो शेष क्या होगा, 2n का मतलब 8 को जब 6 से विभाजित किया जाए तो शेष हमारा क्या होगा, यही तो कह रहा है। तो देखिए 6 से 8 में डिवाइड दूंगा, 6 एकम 6, शेष कितना बचेगा 2। 6 एकम 6, 6 तक कट गया, शेष कितना बचेगा 2। ये आपका आंसर आ गया, शेष हमारा 2 बचेगा। पहला ऑप्शन हो गया सही आंसर। अब देखिए यहाँ पर मैं आपको एक चीज़ बताता हूँ, n को जब 6 से विभाजित किया तो शेष कितना बचेगा, 4। कितना बचेगा दोस्तों, शेष 4। तो n हमारा दोस्तों कितना होगा, 10 होगा। 10 को जब 6 से मैंने डिवाइड किया तो कितना बचा, 4 बचा। तो n की वैल्यू 4 आई कि नहीं आई, तो n की वैल्यू 4 इस तरीके से आती है। उम्मीद करता हूँ कि प्रश्न सभी को बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा। दोस्तों वीडियो पसंद आया तो उसे लाइक ज़रूर करें, ज़रूर लाइक करें, दोस्तों में शेयर करें। दोस्तों शेयर करना ना भूलें क्योंकि एग्ज़ाम चल रहे हैं, हो सकता है किसी की ज़रूरत हो इन्हीं प्रश्नों की, उसके पास तक इस वीडियो को पहुंचा दीजिए, इतना शेयर कीजिए। ठीक है दोस्तों, वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।